और अभी इसको जलाना पड़ेगा। इसका जो पंख है पूरा निकल दिया। हाँ, पूरा निकल दिया। अभी इसको जलाना पड़ेगा। आराम से जलाऊंगा। हो गया ना, जला सकता है अभी इसको। तो अभी देखते जाओ, इसको जलाऊंगा। उसके बाद पूरा काट कूट के पूरा रेसिपी खाना बनाऊंगा। एकदम देख लेना। हंसिनी यहाँ टाँव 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 हंसिनी। अभी देखो, इसमें जलाऊंगा इसको। हंसे ना खाऊं मुई। अभी ऑलमोस्ट हो गया जलाना। अभी देखिए पूरा तेल निकल रहा है। यही देख कैसे तेल निकल रहा है। इसको पूरा जलाना पड़ेगा। इसको ठीक से जला के फिर काटना पड़ेगा। मतलब जला के काट के पूरा सब्जी बनाएंगे तो बहुत टेस्टी लगता है। आइए थोड़ा मैं और ठीक से जलाता हूँ। देखो बहुत बढ़िया हो गया। अब इसको काटूंगा। कटिंग डिस्टिस करके फिर इसको आराम से आलू के साथ या लौकी के साथ ये सब्जी बनाऊंगा। का माल देखो ये। टेस्टी बनाएगा ना। पूरा टेस्टी होगा। आके देखो भाई। हाँ भाई डालेगा मांस। देखो अभी डाल रहा है मीट। हंसिनी का मीट डाल रहा है अभी।